अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, मेरा नाम है आमना और मेरा नाम है ऐमान। और हम लोग स्पेशल थैंक्स करना चाहते हैं फ़ाइका उमर को। उन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया और हमारी वीडियोस को व्यू किया, और उसके ब्रदर का एक चैनल भी है, प्लीज़ गो चेक इट आउट। नाउ लेट्स गेट टू द वीडियो। अब क्योंकि आप सबको वो लेज़ वाली रेसिपी बहुत पसंद आई, तो हम लोग सोच रहे थे कि हम लोग एक और रेसिपी बनाएं, लेकिन ये हम रेसिपी बनाएंगे एक केक की। जी हाँ, वी आर गोइंग टू मेक अ चॉकलेट केक। तो यार मुझे तो डर लग रहा है ओवन में हम सड़ ना जाए। बर्न इट विल नॉट बर्न। अब कुछ लोग कहते हैं कि उनके लिए बेकिंग के लिए ओवन नहीं होता उनके पास, तो हम लोग ओवन में बनाएंगे। जी, माइक्रोवेव ओवन में। मुझे डर लग ये है हमारा माइक्रोवेव ओवन। उसके अंदर ना एमन ने अभी चिकन की बोटी रखी हुई है। So let's get to the video. तो सबसे पहले आप लोगों को चाहिए होगा एक ओवन सेफ बोल, चीनी या फिर शीशे का या फिर ओवन सेफ जो आप अपने माइक्रोवेव के अंदर रख लेते हैं। तो हमारा है ये। उसके बाद आप लोगों को चाहिए होगा सम व्हीट फ्लोर, मैदा, यानी कि ये भी आप थोड़ा सा ले लें, हाफ कप ले लें आप, इस तरह। उसके बाद आप अपना कोको पाउडर लें, और वो भी आपने बस थोड़ा सा डालना है। हम लोग तो थोड़ा सा ही डालते हैं। हम लोगों ने कोको पाउडर डाल दिया है, तो अब हम लोग इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं, बिल्कुल इस तरह। उसके बाद आप बेकिंग पाउडर का एक टीस्पून या फिर बस पिंच एक डाल दें इस तरह, एंड मिक्स। उसके बाद आप थोड़ा सा बेकिंग सोडा लें और उसको भी अंदर शामिल कर दें, एंड मिक्स। उसके बाद आप 2 एग्स लें और उनको भी अंदर डाल दें। तो ये 3 एग्स लग रहे हैं, लेकिन ये 2 हैं, एक 1 ये। नेक्स्ट जस्ट मिक्स। और अगर आप चाहें तो आप थोड़ा सा न्यूटेला भी डाल सकते हैं, यानी कि चॉकलेट स्प्रेड। Last but not least, also add milk. And अगर आप हॉट मिल्क डालेंगे तो वो और भी बेहतर होगा। थोड़ा सा बस मिल्क, put it in. That is enough. और इसको ओवन में रखने से पहले आप वनीला एसेंस भी इसके अंदर डालें। फिर आप उसके बाद इसको माइक्रोवेव में रख सकते हैं। बस इतना सा आप डाल दें वनीला एसेंस, और फिर मिक्स करके इसको माइक्रोवेव के अंदर रख दें। तो ये है हमारा माइक्रोवेव ओवन, और इसके अंदर आप अपना केक रखें। गो। और इसको सबसे पहले आप 2 मिनट्स के लिए देखें, फिर एक कोई भी नाइफ़ या फिर कोई टूथपिक अंदर चेक करें। अगर वो ठीक निकला तो फिर ठीक है, आप उसको निकाल लें, अगर नहीं तो फिर नहीं। अभी फ़िलहाल हम लोग इसको 2 मिनट्स के लिए रखते हैं। और जब तक हमारा केक माइक्रोवेव में है, तब तक हम आपको दिखाते हैं कि यहाँ का वेदर कैसा है। बहुत विंडी है। Here we play upon our drums. Here we play upon our drums and let the moonlight. सारे लोग अपनी अपनी छतों पे एंजॉय कर रहे हैं। Everyone is having fun.
और हम बस अपने किचन में बैठे हैं। वैसे बहुत प्यारा मौसम हो रहा है और बहुत मज़ा आ रहा है। बस हमारे पास लगता है वो डन हो गया। चलिए आके देखते हैं। आप पैन को निकाल के नाइफ टेस्ट करें, और अगर नाइफ क्लीन बाहर आती है तो इसका मतलब है आपका केक रेडी है। और अभी ये बहुत गर्म है, तो इसको कूल होने के लिए आप रखें। अगर आप चाहें तो आप इसको न्यूटेला के साथ भी कवर कर सकते हैं, जिस तरह हम लोग करेंगे। ऊप्स, ये आप देख सकते हैं बहुत मज़ेदार और डिलीशियस केक बना है, और इसकी शक्ल भी बहुत खूबसूरत है, और टेस्ट बिल्कुल वैसा ही है जिस तरह हमने इस ओवन में बनाया हो। Don't forget to like, share, comment my video. Don't forget to subscribe our channel. अल्लाह हाफिज़, और उम्मीद है कि आपको ये केक पसंद आया होगा। अल्लाह हाफिज़।